सो हे गाइस, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। तो तुम्हारे भाई ने ले लिया भाई न्यू माइक, और आई होप आपको अब वीडियो क्वालिटी और ऑडियो क्वालिटी दोनों बढ़िया आ रही होंगी। सो अभी भाई मैं जा रहा हूँ चीनू के पास। सो वहाँ से फिर अपन चलते हैं भाई, अपनी नाइट राइड मारते हैं। आज संडे है। आज बस मैं ये माइक चेक कर रहा हूँ कि भाई कैसी साउंड वगैरह आ रही है, और अभी मैंने लगा लिया माइक। आई होप आपको आवाज़ एकदम क्लियर आ रही होगी। घूम रहे हैं भाई, फक भाई अभी मैंने 8-9 कोप्स को देख लिया।
तो भाई अपन चीनू के पास पहुंच चुके ऑलमोस्ट। तो चलो भाई चीनू को उठा देते हैं। ओ देखो देखा अनदर को भाई। सुन एटीएम पे रोक लिया ब्रदर, ये वाले पे, ठीक है? ये वाला एटीएम नहीं है? छीनू नहीं, छीनू वकील बोलो। चीनू वकील है। सो भाई अपना भाई वकालत कर रहा है ना। का गाड़ मत चाय पी के आ गए भाई हम। सी यू हैं। वीडियो भेज रहा हूँ मैं तुम्हें, एडिट कर देना बढ़िया। क्या एडिट करना? गाना वाना कौन सा डालूं? ये अपन भाई लोग है, भाई लोग की रहना मांगता अपने को, समझा? ये असली असली यही वाली ना। तो चलो भाई अपन चलते हैं घर की तरफ, अपने घर अपना दूर। और अपनी गाड़ी में ना पिकअप कम है, क्योंकि भाई इसमें छोटा चेन पॉकेट लगा हुआ है, 48 सेक्शन 48 दांते वाला, क्योंकि जो इसका ओरिजिनल आता है वो 52 का आता है, 4 वो कम है इसमें। सो इसकी वजह से इसका साइज़ छोटा है। तो इसमें ना टॉप एंड बड़ा है और पिकअप थोड़ा कम है। बट अपन अभी उसमें नॉर्मल वाला चेन सेट लगवाएंगे, तो जिससे अपना पिकअप वापस नॉर्मल आ जाए, जिससे ये अच्छे से स्पीड पकड़ सके। भाई पुलिस वाला जा रहा आगे, वो जा रहा अंदर की तरफ गया भाई। नेक्स्ट वीडियो में भाई।